आठ जहाज के रात ख्वाब आ गया अब एक इम्तिहान पास किया दूसरा इम्तिहान पास किया इतना अरसे बाद ऐसा नूर जैसा चमकता हुआ बेटा जिसकी पेशानी में नूर मुहमद ही रखा हुआ है, इतना खूबसूरत और हसीन और जमील बेटा फिर इम्तिहान आ गया फिर और इम्तिहान क्या इम्तिहान था कि ख्वाब देखा अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म हुआ अपने बेटे इस्माइल को जिबा कर हैं आप अपने रब के रास्ते में सुबह उठे तो सोचो विचार में थे कि पता नहीं ये ख्वाब पूरा करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए आठ झीलहज आपने कुछ ना किया फिर नौवीं झलहाज को फिर ख्वाब आया फिर भी आप सोचो विचार में पड़े रहे दसवीं झीलहाज को ख्वाब आए आपने फिर मुकम्मल इरादा फरमा लिया कि अब होना ही है फलम्मा बालागामा कास्सा आइए قال يا इन्नी अरा फिल्म नाम अन्य अजबकों का फनज और माजा तरा अब यहाँ पर एक और बात मिली देखें ना कितना खूबसूरत ये दीन है हमें कैसे बता रहा है कि आपने ज़िंदगी को कैसे गुजारना है और हमने सिर्फ़ और सिर्फ कुर्बानी करने को ही सुन्नत समझ लिया बाकी सारी चीज़ें हमने पीछे छोड़ दी देखे कितना सबक है इनमें हज़रत इब्राहिम सलाम की याद को जो बाकी रखा गया वो इसलिए रखा गया था इससे सबक लेने आपने कि बेटा बड़ा हो गया है बाप का फरमा बरदार है नबी है बाप भी नबी है बेटा भी नबीक है लेकिन बाप क्या फरमा रहे हैं हुक्म भी रब तला का है फरमाया कि फ़नज उर्मा आजाद तरह देख ले बेटा तेरी क्या राय है और हम क्या करते हैं हम क्या करते हैं भाई जब बच्चा जवान हो जाए रिश्तेदारी का मामला आ जाए शादी करनी पड़ जाए बच्चा कह रहा है कि अब्बा मैंने यहाँ पे नहीं करनी हम क्या कहते हैं कि बेटा तू शादी करेगा तो हमारा घर बच जाएगा हम दोनों आपस में खानदान फिर मिल जाएंगे लड़ाइया ख़त्म हो जाएगी और यहाँ पर शरीयत हमें ये भी दर्श देती है कि बसा औकात बच्चे से पूछना भी चाहिए कि हाँ भाई बच्चे बता तेरा क्या फैसला है और ये सिर्फ लड़के के लिए नहीं दोनों के लिए है ये भी हमें एक सुन्नत बताई गई कि अपने बच्चों से पूछना भी चाहिए कि हाँ भाई तेरा इस बारे में क्या इरादा है इतना बड़ा हुक्म लेकिन आखिर में क्या कह रहे हैं फंज उर्माजा तरह कि बेटा देख तेरा क्या इरादा गए तू क्या चाहता है तो आपने फरमाया अर्ज की कि अबा जान अगर ये रब का हुक्म है अगर रब का खलील इसमें राजी है तो इस्माइल हंसी खुशी ज़िबा होने के लिए तैयार है